सभी गाँव वालों को सूचित किया जाता है अपने अपने ढोरों को, अपने अपने जानवरों को घर में घुस के रखें। गैया भैंसा कुत्ता कुतिया भेड़ मुर्गी मुर्गा बाल बच्चों को अपने घर में घुसा के रखें। भारी मात्रा में संकेत जताया जा रहा है, भारी मात्रा में रोड पर वाहन निकलने की आशंका जताई जा रही है, इसलिए ध्यान दें। ये जानकारी सभी गाँव वालों को दी जा रही है।